यो गाइस कैसे हो, वेलकम बैक टू अनदर पेपर क्राफ्ट वीडियो। तो मैंने पिछली बार वो बनाया था, लेकिन आप सारे पूछ रहे थे वो कैसे कैसे बोल लेते हैं, तो वापस से वैसे बना लो और फिर देखो स्टेप। ऐसे फोल्ड करने का। अब ये देख रहे हो क्या साउंड आया है, मतलब कि गाइस अगर ये आप पार्टी पॉपर भी बना सकते हो इसके अंदर छोटे छोटे पीसेस डाल दो ऐसे। पेपर डाल दो, फोल्ड कर दो इसको, जैसे बोल के था वैसे, एंड देन सी कैसा पार्टी पेपर बजता है।